और राहुल तो जीपीएस पे मिल रहे हैं, बाकी टीम हमें एनएसपी पेट्रोल पंप पे मिलने वाली है, जो हमारा मीटअप पॉइंट है। वैसे तो वो सब 5:30 मिलने वाले थे, हम 5:20 को हम लोग यहाँ मिलने वाले थे। फिर देखते हैं कौन पहुंचा है यहाँ पे। अभी राहुल और मैं में से पहले कौन पहुंचा देखे जरा। राहुल कह तो रहा था मैं पहुंच रहा हूँ, बस फिलहाल तो अभी नहीं आया राहुल, उसका इंतजार करते हैं। और थोड़ी थोड़ी रोडें भी गीली है, कल रात को फिर बारिश हो गई। चलो करते हैं इंतजार राहुल का। Sorry that I fall away sometimes. Sorry that I fall away sometimes. Yeah, yeah. The end. Got to end it all on the weekend. Sorry that I feel that way sometimes. अब बाइक के पीछे एकदम से सुसु करके निकल मत जाना, थोड़ी देर उधर रुकना। हर बंदे को 50-50 सेकंड का गैप देना। ऐसे नहीं जाना, नहीं यार बंदे नहीं करनी। ग्रुप भी बना के चलना और 50-50 सेकंड का गैप दे देने के बंदे को। बड़ी जल्दी आ रहे हो यार। अरे मैं ढूंढ रहा यार, विमल कहाँ है? बाइक देखी फिर मैंने तो बाइक तो मेरे साथ ही खड़ी हुई है। बड़ा इतना भीड़ आ तो सही बाइकर चले गए। हाँ, यहाँ पे आके लिटिल चेंज ऑफ प्लान बन गया है हमारा। अब हम पंचगांव ना जाते, हम लोग जा रहे हैं मन्नत, ठीक है। और मैं गोप्रो के साथ बैकअप ऑडियो भी अब रख रहा हूँ, क्योंकि मुझे लग रहा है कि कोई दिक्कत ना हो, इसलिए मैंने एक साथ साथ रिकॉर्ड करा बैठा हूँ यहाँ पे। सर यूट्यूबर You don't really wanna know me, hanging in the corner with a nose bleed, high on whatever they sold me, that's the old me, yeah. 6 years later trying to find me, still trying to figure out the line piece, looking for the love inside me, inside me. अभी यार सुपर बाइक भाई, इतना चपला है भाई। हाँ और एक सबको मारता जा रहा है अभी। फाइनली हम अपना ब्रेकफास्ट पॉइंट से अब निकल रहे हैं। हमने खा पी लिया, फ़ोटो वोटोज़ ले लिया उसके साथ, राहुल की अच्छी वीडियोज़ वगैरह निकल। मैं 2-3 बार आया हूँ यहाँ मन्नत जयपुर हाईवे वाले पे, मतलब गुड़गांव जयपुर हाईवे पे। हर बार मतलब अच्छा है खाना यार, ठीक है, बहुत बढ़िया।